जैसा कि आप सब लोग जानते हैं एहसास कफालत की इक्सी इकहत्तर से बारह हज़ार लेने का तरीका इक्यासी इकहत्तर के सर्वस्थ बारह से बहाल हो गई है अगर आपने अभी तक इक्यासी इकहत्तर के ऊपर मैसेज नहीं किया तो अभी अपना शिनाख्ती कार्ड नंबर इक्यासी इकहत्तर के ऊपर मैसेज करें आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे चार सवालों के बारे में सवाल नंबर एक अगर आपने अपना शिनाख्ती कार्ड इक्यासी इकहत्तर के ऊपर भेजा है और आपको ये वाला मैसेज देखने को मिला है कि आपका शनाख्ती कार्ड नंबर फ़लाँ फलाँँ के घरने के कवाइफ़ की जांच पड़ताल की जा रही है आपको अहलियत के बारे में 30 जून तक आगाह कर दिया जाएगा तो ऐसे लोगों को रकम मिलेगी या नहीं आज की इस वीडियो में मुकम्मल तौर पर इनकी बात करेंगे या आपने इक्यासी इकहत्तर के ऊपर मैसेज किया आपको ये वाला मैसेज आया जो कि हमारा आज का सवाल नंबर दो है आप शनाख्ती कॉड नंबर फना फना फना, फना एहसास रजिस्ट्रेशन सेंटर पर जा सर्वे का इंदराज करवाएं क्योंकि रजिस्ट्रेशन सेंटर से सर्वे का इंदराज हो चुका है ना अहल अफराद भी अब अप्लाई कर सकते हैं बहुत से लोगों को ये मसाइल पेश आ रहे हैं कि इनको रजिस्ट सेंटर का ही नहीं पता कि उनके इलाके में रजिस्ट्रेशन सेंटर कहां पर मौजूद है तो आज की ये वीडियो खास तौर पर उन लोगों के लिए तो आपने वीडियो को छोड़ के कहीं नहीं जाना सवाल नंबर तीन आप शनाख्ती कॉड नंबर फ़लाँ फ़लाँ फलाँँ फला घराना एहसास कफालत प्रोग्राम के लिए अहल नहीं है ऐसे लोगों को क्या करना चाहिए सवाल नंबर चार आपका शनाख्ती कॉड नंबर एहसास कफालत प्रोग्राम के लिए अहल है और करीबी बैंक ब्रांच से अपने पैसे वसूल करें ये चार सवाल जो इक्यासी इकहत्तर की जानब से अपने सार्फिन को भेजे जा रहे हैं आज की वीडियो में मुकम्मल तौर पर इनके बारे में डिस्कस करेंगे कि इनके क्या मतलब हैं और इनमें किन किन लोगों को पैसे मिलेंगे तो शुरू कर लेते हैं अपनी आज की वीडियो रन रहीकुम आज हम बात करेंगे अपने पहले सवाल के बारे में कि दिन जिनको 30 जून तक एहलीत के बारे में बताया गया है उन लोगों को पैसे मिलेंगे या नहीं तो उन लोगों का जवाब है कि ऐसे लोग इंतज़ार करें उनको बहुत जल्द आगाह कर दिया जाएगा क्योंकि उनके कवायफ की जांच पड़ताल की जा रही है अगर आपने इक्यासी इकत्तर पर मैसेज किया और आपको ये वाला मैसेज मिला है तो उसका जवाब सुन लें कि आपको बहुत जल्द रिप्लाई मिलेगा इक्यासी इकहत्तर की जानब से कि आपके पैसे आ चुके हैं और यह हुकूमत का वादा है कि जिनको तीस जून तक टाइम दिया गया है

तो सवाल नंबर दो का जवाब है कि ऐसे लोग जल्द से जल्द सर्वे का इंदराज करवाएं अब यहाँ पे सवाल उठता है कि सर्वे का इंदराज कहाँ से होगा तो सर्वे के इंदराज के लिए हमने पहले एक वीडियो बनाई है जो कि ऊपर आपके सामने आई बटन में आ रही है और इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है उसके अलावा हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर आप जाके हमारी वीडियोज़ चेक कर सकते हैं इक्कासी कतर पर मैसेज करने का तरीका उसमें मैंने मुकम्मल तौर पर बताया हुआ है कि सर्वे का इंदराज कब होगा कैसे होगा कहाँ से होगा और कितने पैसे लगेंगे सवाल नंबर तीन के बारे में अगर बात करते हैं तो वो कहते हैं कि आपका घराना एहसास कफालत प्रोग्राम के लिए अहल नहीं है तो भाई इन लोगों से हकूमत की तरफ से और हमारे यूट्यूबर क्रिएटर्स की तरफ से माजरत है कि इन लोगों को हम अहल नहीं करवा सकते क्योंकि इसमें हमारा कोई अमल दखल नहीं है यह हकूमती काम है ठीक हो गया आप लोगों ने अगर और किसी प्रोग्राम में अप्लाई करना है तो उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल पे क्लिक कर लें ठीक है इससे आपको हमारी लेटेस्ट वीडियो मिलती रहेंगी जिसमें हम ऐसे ही सर्विस लेके आते रहते हैं सवाल नंबर चार के बारे में बात करते हैं तो इसमें सबसे बड़ी खुशखबरी की बात है जिन लोगों को ये वाला मैसेज मौसू हुआ है कि अपनी बैंक ब्रांच से जाके बारह हज़ार हासिल करें तो उनके लिए जवाब है कि ऐसे लोगों के पैसे आए हुए हैं और वो जल्द जाकर रिसीव करें पैसे हासिल कहाँ से करने हैं आपने क्या करना है कि अपने करीब तरीन एहसास सेंटर जो कि किसी कॉलेज स्कूल या किसी दुकान या किसी शॉप के ऊपर खुला होगा जहां पर औरतों को पैसे मिलने है। आपने अपने बारह हजार रुपए हासिल कर लेने है। कैश प्रोग्राम की है, कफारत प्रोग्राम के हवाले से दूसरी किस्त का इजरा हो चुका है जिसमें लोगों को जो पैसे दिए जा रहे हैं अगर अभी तक आपने अप्लाई नहीं किया तो अभी काशी को डैश के बगैर अपना नाम लिखे सीधा सीधा शनाख्ती कार्ड नंबर सेंड कर देना है क्योंकि अमिल्ला आपको अजनान टीवी यूट्यूब चैनल के ऊपर बिल्कुल हकीकत में अपने पेडियो को दिखाया जाता है तो आप लोगों का सपोर्ट करने का बहुत बहुत शुक्रिया उसके अलावा अगर आपको अभी तक यह नहीं मालूम कि रजिस्ट्रेशन सेंटर से सर्वे के इंदराज कैसे करवाना है कहां से करवाना है और यह सेंटर आपके इलाके में कहां पर मौजूद है तो उसके लिए एक मुकम्मल डिटेल वीडियो ऑलरेडी मैं बना चुका हूं आपने क्या करना है कि ऊपर आई बटन में वीडियो आ रही होगी आपने वो वीडियो को जाकर देख लेना है ठीक है तो उम्मीद करता हूं आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा तब तक अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफिज